लंबे समय के बाद आज एक बार फिर विदिशा में हुई तेज बारिश। पिछले कुछ दिनों से विदिशा शहर में धूप खिली हुई थी। बेतवा का जलस्तर भी सामान्य बना हुआ था, लेकिन आज दोपहर में ही तेज बारिश शुरुआत हुई, जिसके चलते पूरा शहर की सड़कों पर पानी हो गया। धान की फसलों के लिए फायदा मिलेगा। बारिश नहीं होने से किसानों की फसलों को नुकसान हो रहा था। Ay, lại lại đây.